नमस्कार दोस्तों, मैं प्रदीप कुमार मीणा अलवर बेनिफिट प्लस फैमिली से। और आप भी, मैं चाहता हूं कि सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। और मैं आपका अपना छोटा भाई अलवर बेनिफिट प्लस फैमिली से। और आज एक बहुत ही अमेजिंग और शानदार रिजल्ट जो मैं आपको उनके रूबरू करवाने जा रहा हूं कि उन्होंने जब बेनिफिट प्लस नहीं लिया था, जब उनकी तबीयत कैसी थी, आज उन्होंने 15 से 20 दिन जब उनको बेनिफिट प्लस खाते हो गए तो आज उनकी तबीयत कैसे है। तो भाई साहब, एक बार आप अपना नाम शेयर करें कि आपका नाम क्या है। मेरा नाम है जियाउल। जाहुल, तो आप कहाँ से हैं सर? मैं बंगाल से। आप बंगाल से हो सर। मतलब कि जब आपने बेनिफिट प्लस प्रोडक्ट नहीं लिया था तब आपकी तबीयत कैसी थी? मेरा ये जो बीमारी है जी, लगभग करीब 4 साल हो गए। 4 साल हो गए पुराने। जी। मैंने बहुत दवा पानी कराया। बहुत दवा पानी करवाई जी। कहीं कहीं से मुझे कोई राहत ना मिली। राहत नहीं मिली कहीं से भी आपको? देख रहे हैं दोस्तों आप, मतलब इन्होंने इतनी जगह से दवाई ली लेकिन इन्हें कोई राहत नहीं मिली। आगे सुनिएगा। जब मुझे इन्होंने बताया, भाई साहब ने जी कह रहा है ऐसे ऐसे प्रोडक्ट मिलेगा हमारे पास। जी। बोला ठीक है, एक दिन में मिल दूंगा। जी फिर उस दिन आपसे मुलाकात हो गए। जी मैंने दवा ले ली। जी। करीब 14-15 दिन हो रहा होगा। 14-15 दिन आपको हो गए दवाई लेते हाँ। लेते जी। तो पहले से बहुत बेटर महसूस कर रहा हूँ। कितना, किस प्रॉब्लम में और कैसी प्रॉब्लम, तो आप कैसा फील कर रहे हैं, थोड़ा शेयर करें, सबके सामने खुल के करें। देखते रहें दोस्तों, बिल्कुल, बिल्कुल। सच्ची और ईमानदारी घटना जो है हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। सुनिएगा दोस्तों। पहले मैं तो छत से गिर गया था 2 मंजिल जी नीचे एकदम। जी तो मेरा यहाँ पे चोट लगा था। जी मैंने एक्सरा करवाया, अल्ट्रासाउंड करवाया, कहीं कुछ रिपोर्ट ना आया। जी। तो धीरे धीरे मुझे खांसी होने लगा। खांसी होने लगा। खांसी आपको कितने दिन से हो रहा था? करीब ये हो गए 3 साल खांसी। 3 साल खांसी को हो गया। जब छत से गिर गया उसके बाद 3 साल हो गए। बिल्कुल मैंने बहुत दवा पानी कराया जी कहीं से कुछ राहत ना मिली। जी फिर मैंने आपसे दवा ली। जी। अब हमारा प्रोडक्ट आप 15 से 20 दिन में खाते हुए होगे, तो अब आपको कितना रिलीफ है, क्या महसूस कर रहे हैं आप? मैं अब ये महसूस कर रहा हूँ 100% में से लगभग 25-30% के आसपास। मतलब आप 100% में से 10-15 दिन के अंदर 25% रिलीफ महसूस कर रहे हाँ, हैं। और बिल्कुल। आंटी जी को क्या प्रॉब्लम थी वो भी थोड़ी आप शेयर करें। आंटी जी का ये प्रॉब्लम हुआ था। आंटी भी खा रही है ना प्रोडक्ट, तो आप आंटी की भी थोड़ी प्रॉब्लम शेयर करें। आंटी को क्या थोड़ा बोलने में दिक्कत आ रही है, तो आप थोड़ा बताएं। मैं बता रहा हूँ, इसे हिंदी नहीं आती है जी, बराबर बोलने कोई का, बात नहीं, तो आप मैं बोलिए। बता रहा हूँ। इसका मैंने अपेंडिक्स की ऑपरेशन करवाया था। अपेंडिक्स का ऑपरेशन करवाया था करीब 14-15 साल पहले। 14-15 साल पहले तो उसका बाद अल्ट्रासाउंड हुआ, दवा पानी करवाया। जी इसका मेन जो मुद्दा है जी। वो है पेट की दर्द। पेट का दर्द। ये दर्द ना कम होता है। तो सर, इसमें आप जब आप बेनिफिट प्लस खा रहे तो इससे राहत मिली है आंटी को? बिल्कुल राहत मिली है। पहले तो हफ्ते में दवा लाना पड़ता था। जी, पहले आप हर हफ्ते दवा लाते थे। अब करीब 15 दिन हो गए मान लो। अब 15 दिन हो गए जब से आपकी दवा चालू हुआ जी। अभी एक भी गोली ना दी। अब इनको एक भी गोली नहीं दी। ना। देखा दोस्तों बेनिफिट प्लस का कमाल। दोस्तों मेरी एक ही मतलब कि आपसे कहना चाहूंगा कि बेनिफिट प्लस जो प्रोडक्ट हम लोगों को देते हैं उससे बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट आ रहे हैं दोस्तों। कि आप अपनों का सेहत और अपना प्लीज ध्यान में रखते हुए, आपके हाथों में वो जादू है। प्लीज दोस्तों इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा जितने लोग देख रहे हैं शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें। जितने लोगों तक ये प्रोडक्ट पहुंचेगा सर, उतने लोगों को मतलब कि हम मतलब कि दवा देने में कामयाब होंगे। थैंक यू दोस्तों। रॉकिन बेनिफिट बम बम बेनिफिट। थैंक यू दोस्तों, थैंक यू। बने रहिएगा मेरे साथ।